जी तो दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो ये भाईजान अभी शाम का टाइम है, तकरीबन ये 7:30 हो रहे हैं। तो ये दिन को मैंने इधर धूप में इनको रखा था, और ये कॉलोनी है मेरी बर्ड की, तो इसके अंदर रखा था क्योंकि इधर थोड़ी हवा भी नहीं आती, और बाकी ये तीनों चारों साइडों से पैक है। और अभी ये रूम का टेम्परेचर जो है इधर 22.5 चल रहा है, तो 22 चल रहा है और ये 7:30 हुए। टेम्परेचर बाकी परिंदों के हिसाब से तो ठीक है, चूँकि जी अभी ये न्यू बॉर्न है, छोटे हैं, और इनको 37 चाहिए होता है। 35 टू 37 या 30 टू 35 आइडियल टेम्परेचर होता है। तो ये इसीलिए थोड़े से जुड़ के भी बैठे हुए हैं और ये सुस्त भी हुए हुए ना। तो ये इनके लिए मैट सा थोड़ा सा लगा दिया था ताकि ये थोड़े से वार्म भी रहें, क्योंकि ये लोहे का केज था और ये ठंडा होगा। और इन दो को जैसे सुबह छोड़ा था इस फीडिंग पॉट में, एज़ इट इज़ ये उसमें घुसे हुए हैं। तो उनके लिए तो आज फर्स्ट डे था, तो इन्होंने जो भी है दाना पानी आज किया है थोड़ा बहुता। तो इनको अभी मैं अपने जो देसी बनाया हुआ ब्रूडर था इसी में शिफ्ट करूँगा। ये मैं इसमें थोड़ा सा ये कल का ये बरादा सा डाला हुआ था ताकि ये गर्म रह सके। इनमें अभी छोड़ूंगा क्योंकि ये काफ़ी डिले हो जाते हैं। जैसे ही इनको थोड़ा सा ठंडा मौसम मिलता है तो ये डिले होना शुरू हो जाते हैं। तो बाकी इनको ये पानी भी रखा हुआ था, तो पानी में भी ये घुसते रहे हैं। मीठा पानी इनको चाहिए था आज, तो उसमें भी घुसने के बाद ये काफ़ी चिपचिपे हुए हैं ये सारे। जैसे ये भी एक दूसरे के साथ दोनों ये चिपक गए हैं, ये इसके बाजू के साथ जाके चिपक गया। अब इनको या तो वार्म वाटर लगाऊंगा तो तब जाके ये थोड़े से ये क्लियर होंगे। ये दोनों चिपक गए हैं, ये आई थिंक तीनों चिपक गए हैं। उम्मीद है ये अभी ज़िंदा हो तो ये बात है, क्योंकि ये तीसरा जो है ये बहुत ज़्यादा ये दब गया। ये भी ज़िंदा है, लेकिन वो मीठा पानी में जो होती है वो चिपचिपाहट थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, उस वजह से ये भी चिपका हुआ था। तो ये अभी भी तीन है, ये पीछे लाइट चली गई है किसी वजह से, शायद तो सोलर भी बंद हो गया, या ऊपर वाले तो जहाँ तक मुझे याद पड़ता है ये कॉलोनी केजेस में जो लाइट्स थी वो मैंने यूपीएस के साथ लगवाई नहीं थी। तो ये जितने इनके परों की हालत है ये वो मीठे पानी की वजह से, ये अब थोड़े थोड़े ये सुबह धूप वगैरह लगाएंगे तो ये ठीक होंगे। और ये टोटली इसके साथ चिपक गया है। कोशिश करते हैं अगर ये उतर जाए तो, नहीं तो हमें पानी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। स्किन को मुझे पकड़ना पड़ेगा, बाकी बाल का तो कोई नहीं, वो आ ही जाता है दोबारा भी। ये उतर गया, काफ़ी थक भी गया होगा बेचारा भी। तो इनको अभी वही लाइट वाला मैं लगाता हूँ। तो ये फीड है तो थोड़ी बहुत ही खाई है इन्होंने, ये भी दोबारा इसमें रख दूंगा और थोड़ा सा पानी भी रख दूंगा ताकि ये खाते रहे। और बाकी ये जो दो बचते थे इनको भी इसमें शिफ्ट करते हैं। ये भी काफ़ी सुस्त हो गए हैं सर्दी की वजह से। जो इनको धूप वगैरह तो इन्होंने एंजॉय की है, तो अभी जो है इनको इधर शिफ्ट करेंगे। ये दोनों ये कल इंशाल्लाह ये खाना पीना भी ये स्टार्ट कर देंगे। थोड़ा सा ऊपर रखते हैं है ना जी इनकी। ये भी जब इनको लाइट लगेगी, थोड़े से ये टेम्परेचर मेंटेन होगा तो ये थोड़े से और एक्टिव हो जाएंगे। अब वो मेन लाइट जो है रूम की बंद होने की वजह से बाकी परिंदे भी काफ़ी डिस्टर्ब हो रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।